सो एवरीवन गुड मॉर्निंग। आज सोच रहे होगे कि सुबह सुबह मैं क्या बना रही हूँ। एवरीवन तो मैं बना रही हूँ एज यूजुअल जो हम पहले भी बना चुके हैं, ये है हल्दी। ओके सो एवरीवन आपको पता है हल्दी में होता है करक्यूमिन। ओके सो करक्यूमिन के बेनिफिट्स हैं बहुत सारे, जैसे कि पहला बेनिफिट तो यही है, अगर आपके कहीं भी सूजन है ना तो सूजन को कम करने में करक्यूमिन हेल्प करता है और हल्दी में करक्यूमिन मिलता है। ठीक है, सो इसलिए हल्दी वाली चाय ना बहुत ही यूजफुल है जिनको भी जॉइंट पेन वगैरह रहता है या कहीं भी सूजन होती है। सर्दी की चाय है तो ऑब्वियस सी बात है आपको जुकाम खांसी में तो हेल्प करेगी ही, ये तो कॉमन है। इसके अलावा ये गट हेल्थ को भी सपोर्ट करता है, सो इम्यूनिटी बूस्टर है ये। अभी बस हल्दी को छीलेंगे एंड पिछला वीडियो आप लोगों ने बहुत पसंद किया है ना, सो हल्दी का ये सेकंड वर्जन में आज बनाऊंगी। हल्दी चाय बनाएंगे बट सेकंड वर्जन। ओके सो फटाफट से बनाते हैं डिलीशियस हल्दी वाली चाय, सर्दी वाली चाय। मॉर्निंग हो रही है एवरीवन, सुबह सुबह उठ जाती हूँ, आपको पता है। जैसे छील लेते हैं फटाफट। आप सोच रहे होगे आज मानसी ने हल्दी छील के नहीं रखी। नहीं जी, मैं ना हल्दी नहीं छील के रखी है, सो मैं सारे काम भी करूंगी। फटाफट से हल्दी छीलेंगे। और आप सोच रहे होगे कि इस वाली हल्दी वाली चाय में कौन सा अलग मैं बनाने वाली हूँ। प्रीवियस हल्दी चाय आप लोगों ने बहुत पसंद की है ना, सो इस बार हम बनाएंगे थोड़ा डिफरेंट। हल्दी चाय में ही थोड़ा सा चेंज लाए हैं। सो एक इंग्रेडिएंट मैंने एक्स्ट्रा इसमें ऐड करूंगी, उसके भी अलग बेनिफिट्स हैं, वो भी मैं आपको बताती हूँ क्या ऐड करना है। ओके सो ये देखिए कट कर ली, तो ये है काली मिर्च। ओके सो जब भी आप हल्दी वाली चाय बनाएं तो ये काली मिर्च को आपको जरूर से ऐड करना है। क्यों? क्योंकि इसमें होता है करक्यूमिन, और करक्यूमिन के फायदे आपको तभी मिलेंगे जब आप ये काली मिर्च ऐड करोगे। काली मिर्च क्या करता है ना, करक्यूमिन को एब्जॉर्ब करता है। सो दोनों चीजें डालना बहुत जरूरी है। सो बनाते हैं हल्दी वाली चाय। दिस इज सेकंड वर्जन। जो फर्स्ट हल्दी चाय आपने देखी थी उसी का सेकंड वर्जन है। सो मैंने देखिए मैं ऐड कर रही हूँ उसमें हल्दी, और ये है करक्यूमिन को एब्जॉर्ब करने के लिए काली मिर्च। ठीक है, इसके अलावा हम ले रहे हैं अदरक और इसे कूट लेते हैं। सो मॉर्निंग में इसे पीना शुरू कीजिए, गट हेल्थ इंप्रूव होगी। और इसके अलावा वही सर्दी वाली चाय है ना ये। सो कूट लेते हैं एवरीवन। सो ये हमने कूट लिया। सो हल्दी वाली सर्दी वाली चाय बनाना शुरू करते हैं एवरीवन। ये देखिए ये ऐड कर रही हूँ उसमें पानी। ठीक है, बबल्स आने लगे, सो इस टाइम पे हम ऐड कर देंगे ये हल्दी, अदरक एंड काली मिर्च और बॉईल करेंगे इसे अच्छे से। सो एवरीवन एक इंग्रेडिएंट जो आपके इस हल्दी वाली चाय को ना और भी ज्यादा बेनिफिशियल बना देगा, सो वो है हमारा नींबू, लेमन। ओके सो इसको ऐड करेंगे, इसमें होता है विटामिन सी। सो विटामिन सी के भी हैं बहुत सारे बेनिफिट्स। सो आप जो लेमन टी पीते हो ना, लेमन टी की जगह आप ना ये वाली हल्दी वाली चाय पीजिए और उसमें ऐड करिए लेमन। सो और भी ज्यादा यूजफुल आपकी ये चाय बन जाती है। सो लेमन मैं आपको बताती हूँ ये कब ऐड करना है, सो वेट करिए। ओके सो बॉईल आ रहा है इसमें, आप देख सकते हो, बॉईल आने दीजिए। सो 1 से 2 बॉईल आ जाए ना, उसके बाद गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे। आप इसमें शहद भी डाल सकते हो या नमक भी। सो एवरीवन देखिए नमक ऐड कर रही हूँ। ठीक है, थोड़ा सा नमक होता है ना, नमक जस्ट फॉर द टेस्ट होता है, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हो। सर्व करेंगे, अभी बताती हूँ इसे कैसे सर्व करना है, क्योंकि आपने देखा ना अभी मैंने लेमन ऐड नहीं करा है। देख के जाइएगा पूरा वीडियो। हल्दी वाली चाय का वर्जन 2 रेडी होने वाला है। सो बस ये रेडी है, गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं। लेमन, शहद भी ऐड करेंगे, तो ये पॉइंट है, इसे याद कर लीजिए। लेमन हमेशा बिल्कुल पीते टाइम डालना है। ठीक है, तो बस ये रेडी है और मैंने इसे छान लिया चाय को, और ऊपर से डाल देंगे इसके ऊपर नींबू। जैसे आप इसके अंदर नींबू डालते हो ना, 3 से 4 बूंद, मतलब जितना भी आपको पसंद है। ठीक है, पूरा तो नहीं डलेगा, ऑब्वियसली बात है, थोड़ा ही डलेगा। सो हमने ये ऐड कर दिया, और आप इसमें ऐड कर लो शहद, अगर आपको शहद पसंद है तो। सो ये हेल्दी चाय, हल्दी वाली चाय बन गई है। सो ये फर्स्ट वर्जन से थोड़ा डिफरेंट है, सेकंड वर्जन हल्दी चाय। सो एक बार ये वाला भी ट्राई करके देखिए।
हल्दी चाय वर्जन 2 भी ट्राई करके देखिए, आई एम श्योर ये भी आपको बहुत पसंद आने वाली है। जैसे ही आप इसमें ना लेमन ऐड करते हो ना, इसका जो कलर है ना एकदम येलो हो जाता है ना। सो ये था हमारा मैजिकल इंग्रेडिएंट जो हमारी चाय को बनाता है और भी ज्यादा बेनिफिशियल। ओके, so try this recipe and share your views in my comment box. Thank you for watching. Bye bye.